हाय दोस्तों, मैं हूँ आलमगीर रहमान और मैं आज आप लोगों को दिखा रहा हूँ कि ये जो माइक्रोफोन है वो कैसे यूज़ करता है। इसका मॉडल नंबर है AU100। तो ये कैसे यूज़ करता है हम देखते हैं। ये जो है ये स्मार्टफोन, कैमरा रिकॉर्डर, PC, DSLR आप देख सकते हैं। तो इन सब से कनेक्ट कर सकते हैं और बहुत ही अच्छे ऑडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। और ये कंपनी भी बहुत अच्छे है, मियानो का है। बहुत ही अच्छा क्वालिटी आता है इसमें, देख सकते हैं। ये जब अनबॉक्सिंग करोगे आप लोग तो ऐसे ही दिखाई देगा। तो ये जो कैरी करने के लिए ये बहुत ही शानदार है, बहुत ही अच्छा क्वालिटी का है, ये देख सकते हैं। और ये देखिए, ये हमारा माइक है और ये भी देता है। तो हम इसमें ये सेट कर देता है तो हमारी आवाज़ जो है वो काफ़ी अच्छा सुनाई देगा। इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगा आवाज़ में, बहुत ही अच्छा क्वालिटी आएगा इसमें। तो हमने ये लगा दिया, देख सकते हैं कितना अच्छा दिख रहा है। और इसके साथ आते हैं एक क्लिप, ये देखिए क्लिप ऐसा आता है, देख सकते हैं बहुत ही अच्छा है। तो ये क्लिप हमें कैसे लगाना है ये माइक के साथ, ये देख सकते हैं आप। ये जो है इसके साथ ये फिटिंग हो जाएगा, इसे पुश कर देना है, देख सकते हैं कैसे फिटिंग हो गया ये। देख सकते हैं कितना ये कॉलर क्लिप बहुत ही अच्छी तरह से लग जाते हैं। तो देख सकते हैं। और इसके बाद में जो है ये दोस्तों देख सकते हैं, ये इसमें ऑन ऑफ लिखा रहा है, ऑन ऑफ। ये जो है ऊपर वाला जो है वो आप अगर DSLR या किसी दूसरे डिवाइस में लगाना चाहते हैं PC में तो ये ऑन कर देना पड़ेगा ऊपर साइड। और अगर आप स्मार्टफोन में कनेक्ट करना चाहते हैं तो नीचे लिखा हुआ है स्मार्टफोन, तो नीचे ही रखने दें इसे। और इसमें एक चिप लगता है, बॉटम चिप। ये जो बॉटम चिप है इसमें लगता है, देख सकते हैं। इसमें तो दिखा रहा हूँ मैं, ये देख सकते हैं पहले से ही लगा रखा है बॉटम चिप। और हमारे एक इसमें भी दिया गया है, बहुत ही अच्छा है। इसे हम लगा देते हैं। काफ़ी अच्छी तरह से लग गया। और इसका जो और है देख सकते हैं, ये बहुत ही अच्छा है और बहुत ही लंबा है, देख सकते हैं बहुत अच्छा है। बहुत दूर से भी रिकॉर्ड कर सकते हैं। और देखिए ये हमारा जो है ये इसमें से भी रिकॉर्ड कर सकते हैं और इसमें से भी रिकॉर्ड कर सकते हैं। दूसरे डिवाइस में जब ये लगेगा तो इसका काम आएगा। तो फिलहाल तो हमें इसी से ही रिकॉर्ड करना पड़ेगा। तो जो आप स्मार्टफोन में अगर रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो ये इससे ही काम चल जाएगा। तो अभी आप ऐसे इसको निकल के इससे रख दीजिए, इसका काम नहीं है अभी। तो अगर आप स्मार्टफोन यूज़ करते हैं तो स्मार्टफोन में रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो बस इसी से ही रिकॉर्ड कर सकते हैं।
तो अभी मैं आप लोगों को रिकॉर्ड करके दिखाता हूँ इसका साउंड क्वालिटी कैसा है। हेलो दोस्तों, अभी मैंने जो बात कर रहा हूँ ये मेरा इस माइक का साउंड है, बहुत ही अच्छा है, आप देख सकते हैं। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर ज़रूर करना और दोस्तों सब्सक्राइब ज़रूर करना।